الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الكريم ونبيه الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. میرے محترم بزرگوں اور بھائیوں، میں نے آپ حضرات کے سامنے سورہ حشر کے آخری رکوع کی چند آیات تلاوت کی ہیں. ان آیات مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالی نے اہل ایمان کے لیے ایک دستور بیان فرمایا ہے. انسان اور حیوان کے درمیان جو فرق ہے، جو فصل ہے، وہ یہی ہے کہ انسان وہ اپنے آنے والے مراحل اور زمانہ، آنے والے دن واقعات، ان کے لیے وہ تیاری کر کے رکھتا ہے. اور حیوان کو اللہ تبارک و تعالی نے یہ شعور عطا نہیں کیا کہ وہ اپنے مستقبل کے حوالے سے منصوبہ بندی کر سکتا ہو. البتہ انسان میں بھی پھر یہ فرق کیا جاتا ہے کہ آیا وہ انسان صرف دنیا کے مستقبل کے حوالے سے فکر مند ہے، مصروف ہے اور عمل میں لگا ہوا ہے، یا آخرت کے حوالے سے بھی اس کو اپنے مستقبل کی فکر ہے. وہ لوگ جن کو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں انسان ہونے کے باوجود حیوانوں کے ساتھ تشبیہ دی ہے، جانوروں کے ساتھ بلکہ اس سے بھی گئے گزرا کہا ہے، وہ کون سا انسان ہے؟ وہ انسان وہ ہے کہ جو اپنے حقیقی مستقبل اور یقینی مستقبل، اس کو وہ بھلا بیٹھا ہے، جبکہ عارضی مستقبل اور دنیاوی مستقبل کے فکر میں دن رات مصروف رہتا ہے.
اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم میں فرماتے ہیں فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ اِن تَحْمِلْ عَلَيْهِ يَلْهَثْ اَوْ تَتْرُكْهُ يَلْهَثْ, کہ بعض انسان ایسے ہوتے ہیں, یہ قرآن کریم کے الفاظ ہیں, جیسے کہ کتا ہوتا ہے. اسی طرح ایک اور مقام پر فرمایا یاکلون کما تاکل الانعام والنار مثوى لهم, بعض لوگ ایسے ہیں وہ دنیا میں اس طرح کھاتے پیتے ہیں اور چرتے ہیں بے فکری سے جیسے کہ جانور چوپائے چرتے ہیں اس طریقے سے, اور ان کا انجام بھی پھر قرآن کریم نے خود بیان فرما دیا والنار مثوى لهم, ان کا ٹھکانہ وہ جہنم ہے. اولئک کالانعام بل هم اضل, ایک مقام پر اللہ تبارک و تعالی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ یہ جو افراد آپ کا پیغام قبول نہیں کرتے یا جو افراد دین اسلام کی تعلیمات کے منکر ہیں, جن کو اپنے مستقبل کے حوالے سے اور اللہ کے حضور آخرت میں پیش ہونے کے حوالے سے شکوک و شبہات ہیں, جو اللہ تبارک و تعالی سے شرک کرتے ہیں, یہ سب کے سب یہ تو جانوروں سے بھی اور چوپایوں سے بھی گئے گزرے ہیں. یہ قرآن کریم کی تمام وعیدات اور مخصوص افراد کے بارے میں اتنے سخت کلمات کیوں کہے جا رہے ہیں؟ یہ اسی لیے کہے جا رہے ہیں کہ ابتدا میں نے جو آیت آپ حضرات کے سامنے پیش کی یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو, ولتنظر نفس ما قدمت لغد, اور ہر شخص کو ہر بندے کو چاہیے کہ وہ دیکھے, وہ محاسبہ کرے, وہ تیاری کرے اس کی جو وہ کل ہونے والا ہے, کل اس کے ساتھ پیش آنے والا ہے. اور پھر آگے ایک ہی آیت میں دوبارہ فرمایا واتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو. یہ جو اللہ تبارک و تعالی کا تقویٰ ہے, اللہ کا ڈر ہے, اللہ کا خوف ہے, علماء کرام فرماتے ہیں کہ یہی وہ اصل تعلیم ہے, یہی وہ اصل کیفیت ہے جو ایک انسان کو حیوان سے جدا کرتی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں اور حیوانوں میں بہت ساری خصوصیات مشترک رکھی ہیں. ایک حیوان کو پیاس لگی ہو, اس کے سامنے حرام مشروب ہو, تو اس کو کوئی نہیں روک سکتا, وہ ضرور اس کو پیے گا. ایک حیوان کو نفسانی خواہشات پیدا ہوئی ہو اور خواہشات کو ناجائز طریقے سے پورا کرنے کا موقع میسر ہو, تو اس کو کوئی نہیں روک سکتا, وہ ضرور اس میں کوشش کرے گا. لیکن اس کے برخلاف ایک مومن, اگر وہ اللہ تبارک و تعالی کی تعلیمات کو بکمال قبول کر لیتا ہے, تو وہ پیاس سے مر جائے گا لیکن اللہ کو ناراض کرنے والا مشروب وہ منہ کے قریب نہیں لائے گا. یہ طاقت, یہ ہمت, یہ عزم, یہ حوصلہ, یہ اللہ کی تقویٰ سے پیدا ہوا ہے. ایک مومن کو بھوک لگی ہو اور سامنے جو کھانا موجود ہو معلوم ہو کہ وہ حرام ہے, اس کا کھانا جائز نہیں ہے,
तो वो कई अय्याम तक और कई जमाने तक भूख को बर्दाश्त कर लेगा, लेकिन हराम चीज का निवाला हलक से नीचे नहीं उतारे। ये जो फर्क पैदा हुआ है, ये जो अखलाक में तगैयुर आया है, ये हैवान से जो इंसान की तरफ एक बशर आता है, ये यकीनन हमारे दीन इस्लाम और कुरान करीम और सुन्नत नबविया की तालीमात से ही हो सकता है, इसके अलावा कोई और रास्ता नहीं। बुखारी शरीफ जिल्द सानी में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बाकायदा एक बाब कायम किया है कि ये बाब है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त तक खाना तनावुल करना शुरू नहीं करते थे जब तक कि उनको बतला नहीं दिया जाता था कि ये खाना कौन से सहाबी के घर से आया है और किस मकसद के लिए आया है। चूंकि खाने का जिक्र हुआ तो आजकल हमारे भाई लोग वो इस मामले में निहायत ही गैर मोहतात हो चुके हैं। चूंकि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौरे मुबारक में इस्लाम हदीसुल अहद था, इब्तिदा थी, इस्लाम शुरू हुआ था, फैल रहा था, और लोगों के अंदर कुफर की मकायजात, कुफर की आदात या कुफर के बाज अकायद, उनकी मौजूदगी का खतरा हर वक्त मौजूद रहता था। और मुशरिकीन वो बुतों के नाम पे और गैरुल्लाह के नाम पे ऊंट काटते थे, ज़बह करते थे, जानवर ज़बह करते थे, नजरें होती थी, नियाजें होती थी। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर अमल मुबारक वो उम्मत मुस्लिमा के लिए काबिल इक्तिदा है, बल्कि वाजिबुल इक्तिदा है। सुन्नत का मुत्तबे होना एक मोमिन के लिए निहायत जरूरी है। आजकल के औकात में हमारे और आपके इस पुरफितन दौर में ऐसे अफराद पैदा हुए हैं, ऐसे बदअकीदा पैदा हुए हैं कि जो गैरुल्लाह के नाम पे और अल्लाह के सिवा किसी और के नाम की नजर करते हैं, नियाज करते हैं, और इसके अलावा मुख्तलिफ किस्म की बरसी मनाते हैं, चालीसवां मनाते हैं, और तीजा करते हैं, और कुंडे करते हैं, न जाने किस किस किस्म की खुराफात और लायानियात उसको अपनाते हैं, और उनको शैतान की तरफ से इस बात पर उकसाया जाता है कि हमारे सहीहुल अकीदा और कामिल ईमान वाले भाई उनको भी इन तमाम लयानियात में मुलव्वस किया जाए और उनको भी किसी तरह शामिल किया जाए। लिहाजा हम में से हर शख्स को इस हवाले से निहायत मोहतात रहना होगा कि इस हलक से, इस मुंह से जो भी निवाला उतरता है उससे पहले यकीन कर लिया जाए, उससे पहले तहकीक कर ली जाए कि ये आने वाला खाना, ये खुराक, ये खुदा ना खास्ता कहीं हराम की तो नहीं है, कहीं गैरुल्लाह के नाम पर तो नहीं है, कहीं किसी बाबे की नियाज तो नहीं है, किसी दरगाह की नियाज तो नहीं है। ये हमारे बुनियादी अकायद का हिस्सा है। बहुत मुमकिन है कि ये बातें हमारे बाज भाइयों को खुशगवार न लग रही हों, लेकिन अगर चबुत हैं जमात के आस्तीनों में मुझे हुक्म अदना ला इलाहा इल्लल्लाह हक बयान करना
और हक अपने भाइयों को समझाना और अपने मुसलमान भाइयों का अकीदा महफूज रखना यह निहायत जरूरी है। अगर खुदा ना खास्ता कोई इसमें मुलव्वस हो जाता है, मुर्तकिब हो जाता है, तो उसकी सजा क्या है? कुरान करीम बयान कर रहा है, इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युशरक बिह व यग़फिरु मा दून ज़ालिक लिमन यशा। अल्लाह तबारक व तआला की दस्त कुदरत में, अल्लाह तबारक व तआला की रहमत में, अल्लाह की अजमत में कोई बईद नहीं है कि एक मोमिन के तमाम गुना अल्लाह तबारक व तआला वो मुआफ कर दें, दरगुजर कर दें। लेकिन कुरान करीम ने मोमिनीन के लिए एक कायदा और उसूल बयान फरमा दिया है कि याद रखो, शिर्क वो अल्लाह तबारक व तआला के यहां काबिल मुआफी नहीं है। लिहाजा मेरे मोहतरम भाइयों, हमें शिर्क से भी बचना होगा और शिर्क की तरफ ले जाने वाले जो दवाई हैं, जैसे उलमाए किराम फरमाते हैं कि जिना के दवाई से बचना भी उतना ही जरूरी है जितना जिना से बचना जरूरी है। शराब नोशी के दवाई यानी उस तरफ एक मोमिन को ले जाने वाले, उससे बचना भी इतना जरूरी है जितना शराब नोशी से बचना जरूरी है। अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी, वो अमलन और फैलन उससे भी बचना निहायत जरूरी है। इसी तरह जो दवाई अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी की तरफ एक मोमिन को ले जा रहे हैं, उनसे भी मुहतात रहना, उनसे भी होशियार रहना, ये एक मोमिन के लिए उससे भी ज्यादा जरूरी है। इसलिए कि अगर दवाई से मोमिन दूर रहेगा तो फिर वो गुनाह का मुर्तकिब नहीं होगा, और अगर वो इस मामले में कुछ नरमी करे, सुस्ती करे, गफलत करे, तो कोई बईद नहीं है कि पता भी ना चल सके और वो गुनाह की अंधेरी खाइयों में फिसल कर चला जाए। मेरे मोहतरम भाइयों, ये जो आयत मैंने आप हजरात के सामने पेश की है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह वलतंज़ुर नफ़्सुम मा क़द्दमत लिग़द, इस आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने जो हमारे लिए और तमाम उम्मत मुस्लिमा के लिए जो तालीम फरमाई है, जो हुक्म फरमाया है, वो एक मुसलमान की जिंदगी के तमाम मामलात, उसके तमाम के तमाम कामों की इस्लाह के लिए काफी है। कैसे? वो इस तरह के मोमिन, वो अपनी जिंदगी के हर हर लम्हे में और हर हर घड़ी में अल्लाह तबारक व तआला का तक्वा, अल्लाह तबारक व तआला का खौफ अगर अपने कल्ब में, अपने दिल में बसा ले, रचा ले, तो दुनिया के अंदर आने वाले जितने भी वाकयात हैं, मामलात हैं, मुआशरत है, अखलाकियात हैं, हर एक में अल्लाह का खौफ जब उसके दिल में होगा तो वो अल्लाह तबारक व तआला के नाराज करने वाले आमाल वो नहीं अपनाएगा। उलमाए किराम ने इस आयत के ज़ेल में बयान फरमाया है कि एक मुनज्जम निजाम को जारी रखने के लिए, एक मुनज्जम निजाम को
मजबूत रखने के लिए उसमें खौफ का अंसर का शामिल होना निहायत जरूरी है। मुसलमानों को गलत कामों से रोकने के लिए, कत्लो कताल से रोकने के लिए, जिना से रोकने के लिए, शराब नोशी से रोकने के लिए, तोहमत से रोकने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने जो निजाम हुदूद और किसास का कायम फरमाया है, उसकी रूह के अंदर भी एक खौफ का अंसर शामिल किया गया है। वलकुम फिल किसास हयातुम या उलिल अलबाब, अगर अकल से गौर करो और अकल से काम लो तो किसास के अंदर ही दर हकीकत ईमान वालों की हयात है, उनकी सलामती है और उनकी हिफाजत है। घर के अंदर अगर घर के सरबराह का खौफ पाया जाता है तो घर का निजाम दुरुस्त चलता है। तमाम घर वाले, तमाम बच्चे, तमाम ख्वातीन वो एक मखसूस दायरे में रहती हैं, उससे आगे बढ़ने की इजाजत उनको नहीं होती। और अगर ये खौफ खत्म कर दिया जाए और ये बात अपना ली जाए कि जिसका जो जी चाहे वो करता फिरे, शुतुर बेमुहार की तरह, तो दुनिया के बड़े बड़े इदारे और इंतजाम तो दूर की बात है, एक घर के अंदर भी अगर खौफ दूर कर दिया जाए तो उस घर का निजाम वो दरहम बरहम हो जाता। ये फलसफा और ये हकीकत कि अल्लाह तबारक व तआला ने घर में मर्द को बड़ा बनाया है, सरबराह बनाया है, खानदान का चश्मे बराह बनाया है, ये हमारे कोई रस्म रिवाज का हिस्सा नहीं है। ये किसी के अपनी तरफ से घड़ी हुई कोई बात नहीं है, बल्कि ये कुरान करीम की तालीमात का हिस्सा है। इसकी निशानी के तौर पे इतना ही काफी है कि वो अनासिर, वो इस्लाम दुश्मन कुव्वतें जिनका काम दिन रात हमारे दीन के खिलाफ काम करना है, हमारे दीन को कमजोर करने की कोशिशों में लगे रहना है, दुनिया के अंदर 50,000 मसाइल हैं जिनमें पूरे पूरे मुल्क, पूरी पूरी कौमें मुब्तला हैं, पूरी पूरी कौमें उनकी वजह से परेशान हैं, लेकिन अल्लाह और उसके रसूल के दुश्मनों को एक बात बहुत खटकती है, कहते हैं कि जी ख्वातीन को मर्दों की बराबरी देनी चाहिए। ये उनको इस बात का खटकना, इस बात का नागवार गुजरना, यही इस बात की दलील है कि ये इस्लाम की तालीमात में से है। मैं आज बिलफर्ज ये बात दावे से कहता हूं कि इस्लाम के अंदर मर्द और खातून के मकाम का फलसफा निकाल दिया जाए, कल को इस्लाम दुश्मन कुव्वतें इसका नाम तक नहीं लेंगी कि मर्द का क्या मकाम होना चाहिए मुआशरे में, खातून का क्या मकाम होना चाहिए। ये हमारे भोले भाले भाई और बहनें वो इनकी चटपटी बातों का शिकार हो जाते हैं और कहते हैं कि देखो कितनी अच्छी बात कर रहे हैं कि सबको बराबरी का मकाम देना चाहिए। हकीकत ऐसी नहीं है। बराबरी का मकाम तो तब दिया जाता है ना जब एक आदमी खुद उसका अहल हो। उनके अपने माशरे में खातून के साथ जो सुलूक किया जा रहा है, जिस तरह खातून को सिर्फ नफसानी ख्वाहिशात की तकमील का एक आला समझ लिया गया है, और उनके उठने बैठने में और उनके लिबास में और उनके चलने फिरने में और उनकी हर हर चीज में मर्द की नफसानियत
اور مرد میں پائے جانے والی خواہشات کو ابھارنے کا پورا پورا خیال رکھا جاتا ہے. نہ نکاح ہے نہ کوئی نظام ازدواج ہے, چند دنوں کا رشتہ قائم کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد ختم ہو جاتا ہے, بات ختم ہو جاتی ہے اور پیدا ہونے والی اولاد وہ ذلیل و خوار ہوتی ہے, کبھی کہیں اپنے باپ کو ڈھونڈتی ہے کبھی کہیں ڈھونڈتی ہے. یہ سب دین اسلام کی تعلیمات سے دوری کے نتائج ہیں. لہذا ہمیں بحیثیت ایک مسلمان کے اس بات پر بھی مضبوطی کے ساتھ قائم رہنا ہوگا کہ جو اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے لیے معاشرتی نظام مقرر کیا ہے ہم اس کو ضائع ہونے نہ دیں, ہم اس کو اپنے ہاتھوں سے پھسلنے نہ دیں, ورنہ خدا نہ خواستہ زیادہ عرصہ نہیں لگتا معاشرے کے اندر تباہی کے پھیلنے. یہ بات میں کیوں کر رہا ہوں؟ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں فرمایا الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما انفقوا من اموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغیب بما حفظ الله. اللہ تبارک و تعالی نے مردوں کو خواتین پر ایک خاص درجہ عطا فرمایا ہے, وہ درجہ اللہ کی دین ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے ہی عطا کیا ہے. اگر کسی کو اس سے حسد ہے, کسی کو پریشانی ہے, کوئی اس حکم کو نہیں مانتا, تو میں آپ کے سامنے قرآن کی آیت پڑھ رہا ہوں. قرآن کی آیت کے منکر وہ تو ایمان کے اندر موجود نہیں رہتا. اور مردوں کو کس لیے اللہ تبارک و تعالی نے یہ فضل عطا فرمایا, یہ مقام عطا فرمایا؟ بما انفقوا من اموالهم, اس لیے کہ مرد اس کے ذمہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے خاندان کا, اپنے گھر کا اور اپنے تمام اہل و عیال کا نان نفقہ لگایا ہے. میرے محترم بھائیوں ذرا غور کیجئے, اس آیت میں اگر خاتون اپنے نفقے کی خود ذمہ دار ہوتی تو پھر مرد کی افضلیت باقی رہتی یا ختم ہو جاتی؟ اور اگر خاتون یہ کہے کہ میں اپنے معاملات میں خود کفیل ہوں اور مجھے اپنے خاوند کی یا مجھے اپنے باپ کی یا مجھے اپنے بڑے بھائی وغیرہ کی نان نفقے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, تو اس کا یہ کہنا یقیناً کہیں نہ کہیں اس قسم کی حرکتوں پر اس کو مجبور کرے گا, گھر سے نکلنے پر مجبور کرے گا, دنیا کے اندر لوگوں سے معاملات کرنے پر مجبور کرے گا. اور حقیقت میں یہ اللہ تبارک و تعالی کے دین کی تعلیمات کے خلاف. اسلام کے اندر جب کوئی شخص نکاح کرنا چاہتا ہو تو نکاح کے صحت کی شرائط میں سے ایک شرط وہ خاوند کا نان نفقے کے بوجھ اٹھانے کا اہل ہونا ہے. اگر اسلام کے فلسفے میں خاتون کو کھلے عام اجازت دے دی جاتی کہ جو آپ کا جی چاہے جیسے جی چاہے آپ وہاں جا کر اپنی جاب کر لیں, نوکری کر لیں, بزنس کر لیں, تو پھر نکاح کے اندر اس شرط کی ضرورت تھی یا نہیں تھی؟ یہ ایک مسلمان خود عقل سلیم سے فیصلہ کر سکتا ہے. آج کل کے دور میں ہمارے بہنیں مائیں وہ جس طریقے سے جرأت کرتے ہوئے اللہ کے دین کے خلاف دھجیاں بکھیرتے ہوئے باہر نکلتی ہیں, دنیا کے معاملات میں ملوث ہوتی ہیں, لوگوں سے ہم کلام ہوتی ہیں اور شیطان ان کو ایسے کاموں پر مجبور کر دیتا ہے
कि जिसके करने में मर्द को भी हया आती हो, खातून करने लगी हो, ये सब क्या है? ये हकीकत में हमारा दीन की तालीमात से दूरी का नतीजा है। और हमारे बाज ऐसे भाई जो अपने आप को नई रोशनी का हामिल समझते हैं, अपने आप को रोशन ख्याल कहते हैं, वो कहते हैं कि जी दिल शराफत वाला होना चाहिए, तकवा वाला होना चाहिए। अगरचे हमारी बहन वो नीम बरहना होकर बाहर निकले, लेकिन किसी को इसकी तरफ आंख उठाने की इजाजत नहीं है। ये अजीब और गरीब फलसफा। मेरा सवाल यह है कि आप बड़े मोमिन थे या सहाबा बड़े मोमिन थे? आपका ईमान ज्यादा मजबूत है या सहाबा किराम का ईमान ज्यादा मजबूत था? उम्महातुल मोमिनीन का एहतराम और अकीदत आप ज्यादा करते हैं या सहाबा किराम ज्यादा करते हैं? अल्लाह तबारक व तआला ने सहाबा किराम को यह हुक्म फरमा दिया, वैजा सअलतुमुहुन्ना मतअन फसअलूहुन्ना मिन वराए हिजाब। सहाबा किराम को यह हुक्म मिला कि खबरदार, आज के बाद उम्महातुल मोमिनीन से अगर कोई बात करनी हो, कोई जरूरी मामला पूछना हो, तो पर्दे के पीछे से पूछा करो, सामने जाने की इजाजत हरगिज नहीं है। मेरे भाइयों गौर कीजिएगा, किसके बारे में यह हुक्म आ रहा है? उम्महातुल मोमिनीन। और उम्महातुल मोमिनीन कुरान से साबित है, वाजवाजहु उम्महातुहुम, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो जौजा होगी वो उम्मत की मां होगी, उम्महात में से होगी। और मां और बेटे का रिश्ता कितना अजीम रिश्ता होता है, कितना मुखलिस रिश्ता होता है, कितना इखलास वाला रिश्ता होता है। लेकिन इस्लाम की तालीमात को मलहूज है खातिर रखना यह हर मोमिन के लिए जरूरी है। सहाबा ने यह नहीं कहा कि यह हमारी माएं हैं, हम इनसे पर्दा क्यों करें? नहीं, इस्लाम तो नाम ही तस्लीम का है। अल्लाह तबारक व तआला ने जब एक हुक्म नाजिल फरमा दिया तो बस अब उस हुक्म पर अमल होना चाहिए, उसमें जू चरा नहीं होना चाहिए। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तसअलू अन अशिया इन तुब्द लकुम तसुहुकुम। अल्लाह तबारक व तआला ने मोमिनीन को यह इरशाद फरमाया कि तालीमात के अंदर, इस्लाम के अहकाम में और इस्लाम के तमाम मराहिल में वो ज्यादा शुकूक और शुबहात का शिकार नहीं हुआ करो, ज्यादा सवालात नहीं किया करो। इन तुब्द लकुम तसुहुकुम, अगर इनकी हकीकतें आपके सामने आश्कार कर दी जाए तो वह आप लोगों के लिए नागवार हो सकती हैं। बाज मकामात पर एहतियात नहायत जरूरी होती है और एहतियात और वसवसे में फर्क है। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने इहयाउल उलूम में लिखा है कि अल्लाह तबारक व तआला जब किसी से नाराज हो जाते हैं और किसी के आमाल अल्लाह को नापसंद होते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत से वो शख्स शुकूक और शुबहात और वसवसों का शिकार हो जाता है। लिहाजा हमें बहैसियत मुसलमान के अपनी जिंदगी के तमाम मराहिल पर नजर डालनी होगी, अपनी जिंदगी के हर हर शोबे पर और हर हर लम्हे में यह देखना होगा कि आया हमने या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह पर कितना अमल किया है। और जहां तक एक मोमिन से हो सके वो अल्लाह तबारक व तआला के तालीमात और अल्लाह तबारक व तआला के अहकाम को अपनाएगा
تو اللہ تبارک و تعالی کا تقویٰ وہ اس کے ساتھ شامل ہوتا رہے گا.